4 लाख रुपए के अंदर पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो देखते हैं क्या क्या कंपोनेंट्स यूज करना चाहिए। फर्स्ट कंपोनेंट प्रोसेसर AMD की तरफ से Ryzen 9 7950X3D। ग्राफिक्स कार्ड है Inno 3D की तरफ से Nvidia GeForce RTX 3080 Ti 12GB वाला। Asus की तरफ से X670E गेमिंग वाईफाई वाला मदरबोर्ड। Corsair के 64GB DDR5 रैम। MSI की तरफ से 2TB वाला NVMe Gen 5 SSD। लिक्विड कूलर है कूलर मास्टर का 360mm 3 फैन वाला। पावर सप्लाई है Corsair की तरफ से 1000 वाट का जो कि 80+ गोल्ड सर्टिफाइड है। MSI की तरफ से बढ़िया सा कैबिनेट माउस कीबोर्ड कॉम्बो Zebronics की तरफ से है। मॉनिटर है Samsung की तरफ से 4K 165Hz 32 इंच वाला मॉनिटर। इस पीसी का प्राइस चला जाता है 3,70,000 रुपए जो कि 4 लाख रुपए के अंदर एक बढ़िया सा पीसी है। और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।